इतनी अकल तो रखते हो शेर खान, मौत का बदला मौत। बोलो कहाँ छिपा कर रखा है मेरे बेटे को? अगर यही जानना चाहते थे तो भूल जाओ, तुम कभी उस तक पहुँच नहीं पाओगे। तो ठीक है सिपाहियों, बांध दो इसको तख्ती आग के ऊपर। अटाली ने शेर खान को जल्दी तेज आग के ऊपर बंधवा दिया। तू चाहे जितना जुल्म कर ले, नहीं जान पाएगा अपने बेटे का पता। मैं जान से गया तो एक जान जाएगी, लेकिन तेरा बेटा अगर आजाद हो गया तो शायद एक भी जानवर जिंदा नहीं बच पाएगा। मरने का बड़ा शौक है ना तुझे? जिनसे तूने आज तक इतनी इज्जत कमाई, वही तेरी प्रजा तुझ पर थू थू करेगी। तुझे उनके सामने ही मारूंगा। तब वो घसीटता हुआ शेर खान को लेकर चल दिया। सिपाही शेरा को जान से मारकर अटाली के साथ चले जाते हैं। जब अटाली शेर खान को यूं घसीटता हुआ लाता है तो जानवर घबरा जाते हैं।